हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ऑन आवर यूट्यूब चैनल हेल्थी रियल वेल्थ है। तो दोस्तों, आज बात करेंगे भुनी लौंग और शहद के बारे में। अक्सर आपने सुना होगा कि लोग खांसी की समस्या से पीड़ित होते हैं। अक्सर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्हें नज़ला जुकाम की समस्या केवल ठंड में ही नहीं वरन पूरे साल रहती है। और यदि आप सूखी या गीली खांसी की किसी भी प्रकार की समस्या से परेशान हैं, तो यदि आप शहद के साथ भुनी हुई लौंग का सेवन करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। देखिए, इससे आपकी जो खांसी है वो बहुत हद तक दूर होती है, क्योंकि लौंग में फेनोलिक यौगिक पाए जाते हैं जो कि आपके अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण को बढ़ाते हैं। इसका सेवन खांसी और बहुत सारी अन्य बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा लौंग में फ्लेवोनॉइड्स होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर कैफिक एसिड और क्वेरसेटिन नामक यौगिक पाए जाते हैं जो कि खांसी के इलाज में बड़े ही कारगर होते हैं। यदि आप इसको शहद के साथ मिलाते हैं तो लौंग को खाने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे बढ़ जाते हैं, क्योंकि शहद में भी बहुत सारे ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो खांसी के साथ साथ बहुत सारे रोगों को दूर करने में सहायता करते हैं। तो कैसे करें, इसका आपको सेवन कैसे करना है, इसके लिए आपको सबसे पहला आपको लौंग को थोड़ा सा भून लेना है। भूनने के बाद आप इसका पेस्ट बना लें, अर्थात आप इसको मिक्सर में चर्न कर लें अच्छे से। जब ये पिस जाए तो उसकी 2 से 4 चुटकी आप लौंग को लेकर आप थोड़ा सा शहद, आधे चम्मच शहद में मिला लें और इसे सोने से पहले रोज़ 1 चम्मच आप इसे लें। ये आपके शरीर में खराश, सर्दी, जुकाम, बंद नाक जैसी सभी समस्याओं में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये छोटी सी जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यदि पसंद आए तो इस मित्रों से शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।